आ रही है, चेक करवाएं बाद में। इस साइड से भी चेक करवाएं, इस साइड से भी। ये गाड़ी के बाहर वाले जो आउटर होते हैं वो भी खराब है और अंदर वाले इनर भी खराब है। ये चेंज हो गए चारों और फिर गाड़ी ओके हो जाएगी। ये जरा आवाज चेक करें, इस साइड से भी चेक करवाएं जरा। ये गाड़ी के एक्सलों के अंदर मसला है, इसमें बहुत ज़्यादा लचक आ गई है और इसके बाहर वाले कटाई में आवाज़ आती है, कट कर कर आती है। इनके आउटर और इनर दोनों ख़राब हो गए हैं। ये चारों चेंज हो गए हैं। श्री वाटू केयर EFI इलेक्शन एंड कार है आपके पास।